हाय एवरीवन, आज हम बनाएंगे चीज़ राइस बॉल्स। ये बनाने में बहुत इजी, खाने में बहुत टेस्टी, क्रंची, सबके फेवरेट। तो चलिए बनाते हैं इन्हें। ले लेंगे एक कटोरी, इन्हें अच्छे तरीके से मैश कर लेंगे। ये उबले हुए जीरा राइस हैं, इनको हमने अच्छे तरीके से मैश कर लिया है। इसमें हम डाल देंगे आधी छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटा चम्मच गरम मसाला, आधी छोटा चम्मच नमक, आधी छोटा चम्मच मिर्च, 2 हरी मिर्च कटी हुई, एक छोटा प्याज कटा हुआ, और ये कसी हुई चीज। इन सबको मिक्स कर लेंगे। मैश हो गया, अब इसकी बॉल्स बना लेंगे। थोड़ा सा चीज डाल देंगे। ये सारे बॉल्स तैयार हो गए हैं। अब हम इन्हें ब्रेड के चूरे में लपेट लेंगे। सारे बॉल्स पे ब्रेड का चूरा लगा देंगे। मीडियम फ्लेम पे इन्हें हम मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे, नहीं तो ये बाहर से जल जाएंगे और अंदर से कच्ची रह जाएंगी। इन्हें पलटते रहें, अच्छे से फ्राई कर लें। ये फ्राई हो चुके हैं, इन्हें हम निकाल लेंगे। ये तैयार हो गए हैं फ्रेंड्स। अगर आपको पसंद आए हों तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।